करके शुरू होता है। मेरा नाम सादिया हसन है और हमारे टेबल का जो टॉपिक था वो था हाउ सोशल मीडिया हेल्प्स इन मेंटल डिसऑर्डर, जिसके पॉजिटिव इफेक्ट्स और नेगेटिव इफेक्ट्स बताए हैं। पॉजिटिव इफेक्ट्स ये हैं कम्युनिटी सपोर्ट, लेट्स सपोज हेल्प टू रिड्यूस फीलिंग ऑफ लोनलीनेस एंड आइसोलेशन। सेकंड, इसके लिए एग्जांपल दो, क्या हम अगर यूट्यूब वो व्हाट्सएप से कॉल करके किसी दोस्त को अपना गम बता दें। इसमें ये नेक्स्ट पॉइंट है एक्सेस टू रिसोर्सेज, ऑनलाइन थेरेपी वगैरह, और रेजिंग अवेयरनेस यानी कि रिड्यूस स्टिग्मा, एंड फोर्थ है सेल्फ एक्सप्रेशन यानी कि अपनी क्रिएटिविटी के थ्रू हम ये आर्ट वर्क कर लिया, आप इंगेज हो गए, ऑक्यूपेशनल थेरेपी जी। और नेगेटिव इफेक्ट्स ये बताए हैं कि साइबर बुलिंग है, कंपैरिजंस एंड एनवी है, स्लीप डिस्टर्बेंस है एंड अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस है। लेट्स सपोज कि ब्यूटी स्टैंडर्ड्स और ये सब जो है वो क्या करते हैं। मैं इस पे एक सवाल करूंगा, साइबर बुलिंग ओल्ड खातून को होती है यंग को? आई गेस दोनों नहीं, ज्यादा किसको होती है? तो वजह क्या है? सिंगल है बेचारी, जैसी मैरिड होती है आते तो वैसे ही भाग जाते हैं। शाबाश।